मम्मी मैं आर्मी बन गया। छोटा सा मेरा जहां है। मम्मी आपको कैसा लग रहा है? बेटा आज मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। बेटा आज तूने एक माँ का दिल जीता है। मांग, तुझे क्या मांगना है? मम्मी मुझे एक आईफोन मिल सकता है? अरे बेटा एक क्यों, ये ले तो दो। थैंक यू सो मच मम्मी। और बोल क्या चाहिए? मम्मी आप कुछ अपने मन से भी दे दो। ये ले बेटा मेरी तरफ से गिफ्ट। थैंक यू सो मच मम्मी। मम्मी एक बात बोलूं आपको? अरे बोल ना बेटा। मम्मी आपकी फ्रेंड की लड़की मुझे बहुत ही पसंद है। अरे बेटा समझ ले तेरी शादी उससे हो गई। और हाँ मम्मी पापा की जितनी भी जमीन है ना सब मेरे नाम पे करा दो। बेटा